आप कुवैत से हैं? जी अच्छा 2 साल से हमें फॉलो कर रहे थे। जी जी। अच्छा 2 साल पहले क्या प्रॉब्लम थी तुम्हें? S3 S4 S5 का था प्रॉब्लम। अच्छा सर्वाइकल है। L4-5 S1 हाँ। और ये सर्वाइकल था तुम्हें। हाँ। 2 साल से फॉलो कर रहे थे तो तुम्हें मतलब ड्यूटी पे से छुट्टी नहीं मिल रही थी। नहीं रही। अच्छा ये बताओ, जैसे आपने कुवैत से यहाँ हिंदुस्तान में अलीगढ़ में भरोसा क्यों करा मैं ठीक हो सकता हूँ? मैं क्योंकि मैं फॉलो हो चाहता था यूट्यूब में, इंस्टाग्राम में, फेसबुक में देख रहा था तो सब लोग को अच्छे हो रहे थे, वो सोच के मैं भी आया। हाँ। तो आपको भी लगा? अच्छा लगा। अच्छा लगा। अभी आया तो मैं कराया, पहले आपके छोटे डॉक्टर साहब ने करे थे, अल्हम्दुलिल्लाह सही है। लेकिन तुम्हारे से कराने का इरादा बहुत पक्का था मेरा, इसलिए 15 दिन डेट चेंज बढ़ा लिया, मैं बढ़ा के इधर आया दोबारा तुम्हारे से कराने के लिए। ये मैं आपको चला अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी हज करके आऊँ। हाँ जी, आप आज पे गए थे बोल के फिर मैं चला गया आंध्र प्रदेश। अच्छा अच्छा। फिर मैं आंध्र प्रदेश कड़प्पा आंध्र प्रदेश में हूँ मैं। अच्छा अच्छा। हाँ, वाईएस राजेश रेड्डी है ना, वाईएस राजेश रेड्डी आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री, उनके उधर का मैं हूँ। अच्छा उधर। हाँ 3000 किलोमीटर से आया हूँ इधर। अच्छा अच्छा। तो ये बताइए कि आप हमारे इलाज से खुश हैं? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा। अच्छा। मैं क्या बोलता हूँ, कोई भी मेरे को डॉक्टर लोग क्या बोले, ऑपरेशन कराओ, ऐसा बैठना नहीं, ऐसा चलना नहीं, साइकिल नहीं चलाना, गाड़ी पे नहीं बैठना, गाड़ी चलना नहीं, सब कुछ बोले मेरे को। अच्छा ये लेकिन मैं माना नहीं, तुम्हारी बात यकीन करके आया मैं। तो एक काम करो, उठो बैठो। उठो बैठो। हाँ झुकने की मैंने करा, झुको और बैठ के देखो, बैठ रहे हो कोई तकलीफ तो नहीं आ रही? नहीं उठने बैठने में। कूदने की मैंने कर दिया, कूदो ऐसे कूदो, कोई तकलीफ अभी नहीं है ना? पहले बहुत था। आ जाओ। अल्हम्दुलिल्लाह अभी ये देखो सब करने लगोगे, देखो फर्स्ट क्लास हो गया। अगर कराने से सारे काम करने हैं तुम्हें, उठना भी है, बैठना भी है, कूदना भी है, काम भी करना है, बैठ के नमाज भी पढ़नी है आपको। जी जी। सारे काम करने हैं, कोई रोक टोक नहीं है। कोई बात अभी यहाँ पे कोई तकलीफ हो नहीं। और मैं यहाँ पे 2 दिन हूँ। हाँ हाँ और भी 2 दिन हाँ तो ठीक है। तो पीर के दिन सुबह में जाऊंगा, फिर कोई लेकिन पीर के दिन मेरे को जल्दी से करा के भेज देंगे तो पहले नंबर अंदर बुला लेंगे, इंशाअल्लाह। ठीक है? हाँ, आज है कल है आपको भी लेंगे, आपको भी। आप हमारे इलाज से खुश है? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। खुशी रहनी। मैं क्या बोलता हूँ, कोई भी ऑपरेशन कराना नहीं है उधर, आ जाओ इधर आओ, पहले तुम्हारे पास करा के जाओ। अब कोई ऑपरेशन करा के क्या करेंगे, कुछ हो सकता है? ऑपरेशन करा लिया काय का? सेम 4 कमर का? हाँ 4 ये स्क्रू डाल के है। 4 स्क्रू डाल सकते हैं, दर्द रहता होगा फिर भी? नहीं पैरों में दर्द है, वो हम ठीक कर देंगे। वो कुछ नहीं है, ठीक कर पैरों में देंगे, दर्द है। उन्हें भी ठीक कर देंगे। और ये बता शोल्डर वोल्डर में दर्द तो नहीं है? नहीं ये को चेक कर लो, नहीं ठीक है? शोल्डर का पहले ऑपरेशन होता था कोविड में। अच्छा ये ऑपरेशन भी करा दिया? ओके था पहले, तो फिर लेकिन अभी कुछ नहीं है अब दर्द अल्हम्दुलिल्लाह। वर्द नहीं है? ऑपरेशन होने के बाद में भी? नहीं वो ऑपरेशन होने के बाद थोड़ा दिन था दर्द, 1 साल था, बाद में कम हो गया। अभी इधर मेरे अभी कुछ हमने जो करा उसके बाद में बिल्कुल गायब नहीं, हुआ? कुछ नहीं है ठीक है, बहुत अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह। खुश हैं आप? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह।